फ्रेंड्स, जब भी पेशेंट हमारे पास सर्दी खांसी या जुकाम लेके आता है तब हमें लंग ऑस्कल्टेशन करना है दोस्तों। लंग ऑस्कल्टेशन करने से पहले सबसे पहले हमें हमारा स्टेथोस्कोप चेक करना है दोस्तों। और सबसे पहले मैं हम स्टेथोस्कोप के कुछ पार्ट्स ऐसे बता देता हूँ। फ्रेंड्स, ये स्टेथोस्कोप का ईयर पीस, ठीक है, ये ईयर पीस है, ये ट्यूब है और ये चेस्ट पीस है। चेस्ट पीस में जो आगे का पार्ट रहता है इसको डायफ्राम बोलते हैं और पीछे का पार्ट इसको बेली बोलते हैं। इस स्टेथोस्कोप में सिर्फ डायफ्राम है, बेली नहीं है दोस्तों, ठीक है। ये ईयर पीस हमें आगे की तरफ रखना है। ईयर पीस आगे की तरफ क्यों रखना है? मिडल ईयर के एनाटॉमी के हिसाब से ये बनवाया रहता है दोस्तों, ठीक है, इसलिए ईयर पीस हमें आगे की तरफ रखना है। और ये बेली हमारा डायफ्राम है ना, डायफ्राम हमें चेस्ट पे फर्मली रखना है। डायफ्राम हमें चेस्ट पे ऐसा फर्मली रखना है दोस्तों, ठीक है। अब सबसे पहले ऑस्कल्टेशन स्टार्ट करने से पहले हम लोग स्टेथोस्कोप चेक करते हैं। स्टेथोस्कोप चेक करने के लिए हम लोग ये ईयर पीस कान में डालेंगे, ठीक है। हमें स्टेथोस्कोप चालू करने के लिए हमें सबसे पहले चेस्ट पीस को कैसे ऐसे राइट की तरफ घुमाना है। राइट की तरफ घुमाया कैसे, इस चेस्ट पीस ये चालू होता है, ठीक है। अब हमें चेक करना है स्टेथोस्कोप चालू है या बंद है, क्योंकि कई बार क्या होता है ये चेस्ट पीस हमें राइट की तरफ घुमाते नहीं और बंद स्टेथोस्कोप से ही ऐसे चेक करते हैं दोस्तों, ठीक है। इसलिए सबसे पहले हमें स्टेथोस्कोप चालू करना है। ये चेस्ट पीस को हमें राइट की तरफ घुमाना है दोस्तों, ठीक है। फ्रेंड्स, बिफोर डूइंग auscultation, ask the patient to breathe deeply. Before doing auscultation, ask the patient to breathe deeply so that good airflow generates and we will get detailed lung sounds. ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग लंग ऑस्कल्टेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ऑस्कल्टेशन स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हमें पेशेंट की कंसेंट लेना है, मतलब पेशेंट की परमिशन लेना है, ठीक है। अंकल, मेरा नाम डॉक्टर ओम प्रकाश पाटिल है। मैं आपके आज फेफड़ों की आवाज़ की जांच करने वाला हूँ। क्या आप इसके लिए तैयार हैं? हाँ जी। हमें अपनी पेशेंट की कंसेंट ले ली दोस्तों। ऑस्कल्टेशन स्टार्ट करने से पहले ऑस्कल्टेशन अभी हम लोग देखते हैं दोस्तों। ऑस्कल्टेशन एरियाज वगैरह सब हमें देखने वाले हैं। ऑलवेज ऑस्कल्टेशन स्टार्ट विथ योर ट्रकिया। ऑलवेज ऑस्कल्टेशन स्टार्ट विथ योर ट्रकिया। Always auscultation start with your trachea. You will get bronchial breathing sound. You will get bronchial breathing sound. ये ट्रकिया में कैसे bronchial breathing sound सुनाई देते हैं। ये bronchial breathing sounds जैसे ही नीचे नीचे मतलब एयर फ्लो जनरेट होता है, जब लोअर लोब्स में एयर जनरेट होती है तो bronchial breathing sounds कन्वर्टेड इनटू वेसिकुलर ब्रीदिंग साउंड्स, ठीक है। जो bronchial breathing sounds ये फिजियोलॉजिकल हो गए। जब पैथोलॉजिकल कैसे होते हैं, वो पैथोलॉजिकली निमोनिया हो गया, कॉन्सोलिडेशंस वगैरह हो गया, उसमें क्या होता है लोअर लोब्स लंग्स के कॉन्सोलिडेटेड रहते हैं। मतलब लोअर लोब्स लंग्स में कैसे एल्वेला में फ्लूइड वगैरह जमा रहता है कॉन्सोलिडेशन में, उसकी वजह से उधर एयर एंट्री होती नहीं है और वहाँ पे एयर जनरेट नहीं होता। इसलिए सिर्फ आवाज़ कहाँ आती है, फिर ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड आती है। वहाँ पे वेसिकुलर ब्रीदिंग साउंड होती है कि नहीं होती, तब ये ब्रोंकियल ब्रीदिंग साउंड पैथोलॉजिकली रहते हैं दोस्तों, नहीं तो वेसिकुलर ब्रीदिंग साउंड्स और नॉर्मल ब्रीदिंग साउंड्स, ठीक है। अभी हम लोग ऑस्कल्टेशन एरिया देखते हैं। सबसे पहले ऑस्कल्टेशन एरिया कौन से है? एक है मिड क्लैविकुलर लाइन, दूसरा है मिड एक्सिलरी लाइन, तीसरा है पोस्टीरियर स्कैपुलरी लाइन, ठीक है। अभी हम लोग एंटीरियरली चेस्ट ऑस्कल कैसे करते हैं ये देखेंगे दोस्तों। एंटीरियरली चेस्ट ऑस्कल करना है तो सबसे पहले हमें मिड क्लैविकुलर लाइन देखेंगे। मिड क्लैविकुलर लाइन कौन सी है? समझो ये क्लैविकल है। क्लैविकल के जस्ट नीचे जो पार्ट है ना, ये क्लैविकल के जस्ट नीचे ये मिड क्लैविकुलर लाइन है। यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, तो लंग्स की एयर एंट्री पता चलती है। लंग्स की एयर एंट्री पता चलती है दोनों बायलैटरली, ठीक है। लंग्स की एयर एंट्री का इंपॉर्टेंस क्या है दोस्तों? जब भी हम लोग ब्रोंकियल अस्थमा के पेशेंट्स वगैरह चेक करते हैं, वहाँ पे कैसा होता है, कई पेशेंट में जो ब्रोंकियल अस्थमा की जो स्टेजिंग वगैरह बढ़ती जाती है ना, ब्रोंकियल अस्थमा में क्या होता है, ब्रोंकोस्पाज्म की वजह से वहाँ पे एयर एंट्री बायलैटरली रिड्यूस हो जाती है। एयर एंट्री वहाँ पे बायलैटरली रिड्यूस हो जाती है, इसलिए हमें मिड क्लैविकुलर लाइन में ये लंग्स के एयर एंट्री पता चलती है दोस्तों, ठीक है। लंग्स की अभी एंटीरियरली लंग कैसे एग्जामिन करते देखेंगे। सबसे पहले ही हो गया मिड क्लैविकुलर लाइन, ये हो गया सेकंड पॉइंट, ये हो गया थर्ड पॉइंट। ये एंटीरियरली 3 पॉइंट्स हो गए लंग ऑस्कल्टेशन के दोस्तों, ठीक है। ये एंटीरियरली लंग ऑस्कल्टेशन के 3 पॉइंट हो गए। हमारे निप्पल है ना, ये 4th इंटरकोस्टल स्पेस पे है। निप्पल हमारा 4th इंटरकोस्टल स्पेस पे है और ये एंटीरियरली लंग हमें 6th इंटरकोस्टल स्पेस तक ऑस्कल्ट कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। लंग का बेस जो एंटीरियरली है ना 6th इंटरकोस्टल स्पेस पे है और जैसे जैसे लंग्स हमारे रिब्स कैसे इस एरिया में है ना, ठीक है, ऐसे इस एरिया में है, इसलिए हम लोग अभी लैटरली देखते हैं दोस्तों, ठीक है। थोड़ा सा देख लो, अभी हम लोग लैटरली देखते हैं दोस्तों। ये मिड एक्सिलरी लाइन देखते हैं अभी। यह एक्जिला की जो मिड लाइन है ना, ये है मिड एक्सिलरी लाइन दोस्तों। ये मिड एक्सिलरी लाइन, मिड एक्सिलरी लाइन में हम लोग 6 to 8 इंटरकोस्टल स्पेस तक हम लोग ऑस्कल्ट कर सकते हैं। 6 to 8 इंटरकोस्टल स्पेस में हम लोग ऑस्कल्ट कर सकते हैं। ये एक्जिला के जस्ट नीचे मिड एक्सिलरी लाइन है। यहाँ पे दोस्तों राइट लंग्स की मिडल लोब ऑस्कल्ट करना है। राइट लंग का मिडल लोब ऑस्कल्ट करना है दोस्तों, ठीक है। मिड एक्सिलरी कैसे ऑस्कल्ट करेंगे हम? फिर मिड एक्सिलरी
ठीक है। ये हो गया मिड एक्सिलरी लाइन, ठीक है। अभी हम लोग पोस्टीरियर साइड से लंग ऑस्कल्ट कैसे करते हैं ये देखेंगे दोस्तों, ठीक है। अभी हम लोग लंग्स की पोस्टीरियर साइड से लंग ऑस्कल्ट कैसे करते हैं देखेंगे दोस्तों, ठीक है। पोस्टीरियर साइड से ये हमारा स्कैपुला है। सबसे पहले हम लोग अपेक्स देखेंगे, ठीक है। अपेक्स ऑस्कल्ट करना है, वरती बघा हाथ असे घ्या। ये अपेक्स ऑस्कल्ट करना है, 1 2 3 हो गया 4, ठीक है। फ्रेंड्स, पोस्टीरियरली हम लंग्स को 10th रिब तक ऑस्कल्ट कर सकते हैं। पोस्टीरियरली हम लोग लंग्स को 10th रिब तक ऑस्कल्ट कर सकते हैं। पोस्टीरियरली हमें लंग्स में ये क्या देखना है दोस्तों, लंग की बेस ऑस्कल्ट करना है। लंग की बेस ऑस्कल्ट करना है मतलब जो भी क्रेपिटेशंस वगैरह है, जो कोई प्लूरल रब वगैरह है, ये हमें पोस्टीरियरली लंग पे ऑस्कल्ट करके पोस्टीरियरली लंग बेस पे ऑस्कल्ट करना है दोस्तों, ठीक है। पोस्टीरियरली हमें लंग्स की क्रेपिटेशंस, लंग प्लूरल रब वगैरह ये सब एग्जामिन करना है दोस्तों, ठीक है। पोस्टीरियरली ये सब हमने कहाँ पे एरियाज एग्जामिन करने देखा दोस्तों, ठीक है। आगे पुढे तोंड करा। अभी तक हमने लंग्स के ऑस्कल्टेशंस एरियाज वगैरह कहाँ पे करते हैं, मिड क्लेविकुलर लाइन हो गई, मिड एक्सिलरी लाइन हो गई, पोस्टीरियर स्कैपुलर लाइन हो गई, एंटीरियर लंग एग्जामिनेशन कैसे करते हैं, लैटरली कैसे करते हैं, लंग ऑस्कल्टेशंस कैसे करते हैं, पोस्टीरियर लंग ऑस्कल्टेशंस कैसे करते हैं, ये सब हमने देखा दोस्तों। अभी तक हमने लंग्स के नॉर्मल ब्रीदिंग साउंड्स एंड अबनॉर्मल ब्रीदिंग साउंड कैसे है, कौन से देखे दोस्तों। इसका यूज करके हमें अच्छी तरह से एग्जामिनेशन करके हमें डायग्नोसिस पे जाना है दोस्तों, ठीक है। इसलिए हमें प्रॉपर लंग ऑस्कल्टेशंस कैसे है, नॉर्मल लंग साउंड्स एंड अबनॉर्मल लंग साउंड्स कौन से ये पता होना बहुत जरूरी है दोस्तों। इसलिए ये चैप्टर अच्छी तरह से हमें पढ़ना और अच्छी तरह से हमें ध्यान में रखना बहुत जरूरी है दोस्तों। और इसका क्लिनिकल यूज करके हम लोग डायग्नोसिस करके हमें ट्रीटमेंट अच्छी तरह से उसको ट्रीटमेंट देनी है दोस्तों। इसलिए चैप्टर अच्छी तरह से पढ़ना है दोस्तों। थैंक यू।